बिल्ली डायनासोर के मुंह में बम रखकर भाग जाती है, लेकिन डायनासोर को कुछ नहीं होता। डायनासोर बिल्ली को अपनी गाड़ी में रखकर ले जाने लगता है और रास्ते में एक गड्ढा खोद देता है। बिल्ली अपने भाई टाइगर को कॉल करके आने के लिए बोलती है। टाइगर बुलेट से आता है, लेकिन वो डायनासोर के गड्ढे में गिर जाता है। डायनासोर अपना चाकू तैयार करता है। टाइगर कॉल करके पांडा को बुलाता है। पांडा पंच मार के डायनासोर को मार देता है। बिल्ली डायनासोर को पका देती है। फिर तीनों मिलकर दारू पीते हैं।